हे गाइस, वेलकम बैक टू चैनल। आई होप कि आप सब लोग ठीक हो गए। तो गाइस मैंने एसएसडी मंगाया है और सेल चल रहा था अच्छा खासा, तो मैंने बिग बिलियन डेज सेल से मंगाया था एसएसडी कार्ड, जो कि मैं 500 GB का मंगाया हूँ सैमसंग का। तो गाइस ऑफ़र चल रहा था अभी, तो आप जब वीडियो देख रहे हो तो ऑफ़र ख़त्म हो गया है। तो गाइस टेंशन मत लो, दीपावली पे ऑफ़र लगेंगे। ऑफ़र और हेटर्स कभी नहीं जाते, तो ये ऑफ़र में मिलने वाले। तो ये रहा मेरा एसएसडी। तो चलो चलते किसी शॉप पे लगवाने। तो लगा तो मैं खुद भी लूँगा, पर रिस्क कौन लेगा भाई। तो मैं किसी शॉप पे जाके लगवाता हूँ। और लैपटॉप खोलने में बहुत ज़्यादा रिस्क होता है, एक बार के सिस्टम हो तो खोल भी लो। तो गाइस अभी मेरे लैपटॉप में एसएसडी कार्ड नहीं लगा, तो देखते ओपन होने में कितना टाइम लगा रहा है, फिर उसके बाद देखेंगे कि एसएसडी लगने के बाद कितना होता है। तो अभी मैं घर पे ही हूँ, एक बार ऑन कर लूँ। बैटरी नहीं है आई थिंक लैपटॉप में। हाँ ऑन हो गया। मेरे भाई ने बिल्कुल शट डाउन करके रख दिया था भाई। तो गाइस 2 मिनट 38 सेकेंड। तो गाइस पूरे 2 मिनट 40 सेकेंड लग गए और मेरा लैपटॉप ऑन होने में। अभी एसएसडी कार्ड नहीं लगवाया, तो चलो शॉप पे चलते हैं और तो लैपटॉप चार्ज कर लेता हूँ। मेरे भाई ने पूरा शट डाउन कर दिया था, तो अभी चार्ज करके फिर चलते हैं। मैंने चार्जिंग में लगा रखा है। गाइस तो मैं शालीमार बाग जा रहा हूँ अभी, बस मेट्रो आ गया है। और तो गाइस आगे गाइस तो पूरा मेट्रो स्टेशन खाली है, तो मैं जा रहा हूँ फाइनली शालीमार बाग, क्योंकि वहाँ पे पूरा मार्केट है कंप्यूटर का। तो वहीं पे देखेंगे क्या कुछ होता है। तो अभी मैं मेट्रो का वेट कर रहा हूँ, चलो चलते हैं। दिल की धड़कन से तो आए जाना, मेरी सब की हो जाए आना, इस तरह धोरे तो कैसे। गाइस तो मैं शालीमार बाग आ गया हूँ। यहाँ पे पूरा मार्केट है, तो यहाँ पे कुछ सस्ते में हो जाएगा। तो चलो अच्छा सा दुकान देखते हैं, कोई जो अच्छा सा बंदा हो, उससे एसएसडी अपडेट करवाता है। मेरा दोस्त विपिन ने एक सजेस्ट किया है कि परफेक्ट कंप्यूटर सिस्टम के नाम से एक शॉप है, तो उससे भी उसने सिस्टम बिल्ड करवाया था। तो गाइस मैं उसी को ढूंढ रहा हूँ, और शॉप तो मिल ही नहीं रहा भाई। काफ़ी सारा यहाँ पे भीड़ लगा हुआ है और काफ़ी बड़ा एरिया है, तो इतनी जल्दी तो मिल नहीं सकता यहाँ पे। गाइस जो विपिन ने बताया था मुझे शॉप तो मिल गया है, तो मैं वहाँ पे आ गया हूँ। दिस इज़ माई एसएसडी। गाइस तो मैंने एसएसडी अपडेट करा लिया और मेरा लैपटॉप फास्ट हो गया है। अब जा रहा हूँ घर, तो चलो घर चलते हैं। छोटा सा मार्केट है, मार्केट देखना चाहोगे? अगर आप यहाँ पे आते हो कभी एसएसडी अपडेट करवाने शालीमार वगैरह बाग, कहीं पे भी जाए, लाइक मान लो नेहरू प्लेस या फिर शालीमार बाग, तो ध्यान रखना कि एसएसडी ना बिल्कुल सामने, कुछ भी करवाना बिल्कुल सामने, क्योंकि पलक झपकते ना कब एक्सचेंज कर देंगे आपको पता भी नहीं लगेगा।
तो मैंने बिल्कुल अपने सामने किया। उन्होंने बोला कि 15 मिनट लगेंगे, जाओ घूम के आ जाओ। मैंने बोला नहीं भैया, मेरे सामने करो जो करना है आपको। तो मैंने अपने सामने ही बिल्ड करवाया बिल्कुल जो भी था, और वीडियो भी मैंने शूट करी। वो मना कर रहे थे कि वीडियो वगैरह क्या करोगे, बोला भाई वीडियो डालना है। तो गाइस मैंने डलवा लिया, मैं घर जा रहा हूँ। तो कुछ भी करवाना है बिल्कुल सामने करवाना और देखते रहना, नहीं तो उधर ध्यान गया आपका गायब सामान, एक्सचेंज करके पता नहीं कब कर लेते, पता भी नहीं चलने देते। तो गाइस तो मैं अवंतिका आया हूँ बुक डिपो, और यहाँ पे न्यूज़ मिला मुझे, बुक लेने आया अभी। हाँ भाई, क्या लेने आया है? क्या लेने आया है? बुक लेने आया भाई। ले ले। नीचे भी कुछ का नाम पता नहीं हो तो मैंने ऐसे लिख दिया। गाइस अगर बुक लेना हो आपको तो अवंतिका बुक डिपो आ सकते हो। यहाँ पे बिल्कुल ब्रांड न्यू मिल जाएगा सेकंड हैंड रेटों में। तो अभी अनुज ने बुक लिया है, बिल्कुल न्यू था और कम प्राइस में मिल गया ना भाई, आधे में बिल्कुल मिल गया ना, वो बिल्कुल आधे में, बिल्कुल आधे में मिल गया। तो यहीं पे आ 600 जाना। में। हे गाइस तो मैं घर पे आ गया हूँ। अब देखते हैं लैपटॉप को ओपन करके कि क्या स्पीड है। तो मैंने लैपटॉप रख दिया है और टाइम स्टार्ट करते हैं एक साथ। तो गाइस हम स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या टाइमिंग ले रहा है। तो एक साथ क्लिक करते हैं, पहले लैपटॉप फिर पावर। टाइम देख लो गाइस, स्टार्टअप हो गया 6 सेकेंड। 13 17 गाइस 18 सेकेंड, जो कि पहले लगा था पूरा 2 मिनट 40 सेकेंड। अब 18 सेकेंड में ओपन हो रहा है लैपटॉप। तो देख रहे हो स्पीड, देख रहे हो क्या फास्ट स्पीड हो गया गाइस। अब कोई एप्लीकेशन ओपन करके देख लेते हैं। तो गाइस ये भी ज़्यादा टाइम नहीं लगा, 1 सेकेंड लग रहा है ज़्यादा से ज़्यादा। यूट्यूब नेटवर्क इशू है गाइस। बाकी वीडियो देख लेते हैं गाइस। हाथ वाला उसमें सारे मिले होते हैं, मेट्रो वाले स्कैम करना। तो गाइस एप्लीकेशन भी फटाफट ओपन हो रहा है, ऐसी बात नहीं है। तो गाइस मेरे लैपटॉप के अंदर विंडो 11 है और अपडेट करवा लिया मैंने। उसके बाद अपडेट होने के बाद देख लो आप, काफ़ी ज़्यादा स्पीड हो गया है। तो आप लोगों ने यहाँ तक वीडियो देख लिया है तो थैंक यू। नए हो मेरे चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करना, यहाँ तक देख लिया तो लाइक करना, शेयर करना। तब तक के लिए ऐसे किसी न्यू ब्लॉग में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।